आज हम करेंगे गुड मॉर्निंग स्टूडेंट। आज हम करेंगे साउंड ऑफ EELLOOSSEA। शीप SHEEP शीप, ट्री, डियर, स्वीट्स, व्हील, फीट, बॉल, वॉल, डॉल, वेल, बेल, हिल। ऐसे ही हमारी नेक्स्ट साउंड है O वाली, बुक, कुक, वूल, मून, फूड, स्कूल। और नेक्स्ट साउंड है SS वाली हमारी, ये वाली, क्लास, ग्लास, ग्रास, ड्रेस, चेस। और नेक्स्ट है हमारी साउंड EA वाली, ईट, टी, पी, ईयर, बियर्ड, बियर्ड, मील, रीड, टीच, ईगल, पिकॉक, आइसक्रीम। सब में EA आ रहा है ना, ऐसे ही सभी साउंड्स में आ रहे हैं जो हमने साउंड्स किए हैं। ये है एक्सरसाइज। जे क्या है, बास्केट 1 में क्या है, एप्पल, बास्केट 2 में क्या है, बास्केट 3 में क्या है, बास्केट 4 में क्या है। ऐसे ही हमें इसको टिक करना है। उन्होंने कहा, बोला बास्केट 1 में हैज़ 6 एप्पल, तो एप्पल लिखना है, एप्पल्स नहीं लिख सकते क्योंकि काउंटिंग दी हुई है साथ में। ऐसे 3 क्या है, पपाया, इधर है ना ये पपाया। और बास्केट 3 में क्या है, 4 पियर। और बास्केट 4 में क्या है, 5 ऑरेंज। तो ऐसे इसको टिक कर देना है। और आज की हमारी एक्सरसाइज यहीं ख़त्म होती है।